दोस्तों आज फिर 900 स्क्वायर फुट का लेंटर डलने जा रहा है। ये आज मैंने सारी पाइपें डाली है इधर, और इसमें 40 लेंथें, 30 कंसील लाइटें, 30 बेंड और 7 फैन बॉक्स लगे हैं। और इसमें भी ही कम से कम 6-7 घंटे का टाइम लगा है। ये देखिए लोकेशन इसकी। आज सुबह से अब बारिश तेज़ हो गई है, सुबह से बारिश पड़ रही है। ये देखिए, ये इसके आसपास का एरिया है। देखो, धन्यवाद दोस्तों।